सुल्तान, मैंने तेरे पैर में पर्ची बांध दिया, तो जाकर तू दुकान से एक बिस्कुट लेकर आ, मुझे भूख लग रही है। आ गया तू। ले, मैं तेरे को एक यूं दे रहा बिस्कुट, यूं लेके चला जा। ले सीधा कैब भाई के पास जाइए। तान, तू ले आया मेरे लिए बिस्कुट।